अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक सिंपल सा हैक शेयर करने वाली हूँ या टिप आप समझे। अगर हम केटल में चाय तैयार करेंगे, ये जब हम सऊदी जाते हैं या कहीं ट्रेवल करते हैं और हमारे पास ज़्यादा चीज़ें नहीं होती, चूल्हा नहीं होता, तो इस तरीके से आप इसको तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हमने केटल ले लेना है, उसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ऐड कर दे। इसके बाद इसमें आप मिल्क ऐड कर दे और चाय के पत्ते ऐड कर देने हैं। अब इसको हमने ऑन कर देना है। ऑब्वियसली इसका टेस्ट वैसे नहीं होता है जिस तरह चूल्हे पे हम उबाल के उसको तैयार करते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं कहीं भी हो तो आप एक केटल ले सकते हैं और उसमें आसानी से तैयार कर सकते हैं। अगर आपको बाहर का नहीं खाना तो इसको बॉईल करेंगे। मैंने डिस्पोजेबल कप्स ले लिए हैं और इसको सिर्फ एक ही बॉईल देना है। अगर आपने इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया तो ये सारी की सारी चाय नीचे गिर जाएगी, लेकिन आपने इसको सिर्फ एक बॉईल देना है और जब एक बॉईल आ जाए इसके बाद फिर आपने इसको बंद करके कप में ऐड कर देना है। बहुत ही ज़बरदस्त हमारी चाय तैयार हो जाती है। आई होप कि आपको ये टिप पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस तरीके से मज़ीद हैक्स, मज़ीद टिप्स के लिए। चाय का टेस्ट ऑलमोस्ट वही है, क्योंकि हम जो चाय नॉर्मली घर पे यूज़ करते हैं चाय वही है, लेकिन सिर्फ जो तरीका है वो डिफरेंट है। तो आप इस तरीके से भी कभी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा बॉयल वाली चाय नहीं पसंद तो आप इस तरीके से एक दफ़ा ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आई होप कि आपको पसंद आया होगा और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक ज़बरदस्त रेसिपी के साथ, ज़बरदस्त रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।